सब कुछ शांत है, हवा हल्की चल रही है और पक्षी गा रहे हैं और पानी बिल्कुल शांत है। लेकिन अचानक कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगता है और बिल्ली छुप जाती है। पक्षी आसमान में उड़ने लगते हैं। टेबल पर रखा पानी की गिलास हिलने लगती हैं। हल्की सी वाइब्रेशन महसूस होती है और पास की चीज़ें भी कांपने लगती है। पता नहीं क्या हो। और फिर आसमान में एक अजीब सी रोशनी चमकती है। क्या ये अर्थक्वेक लाइट्स हैं? इंसान सब कुछ नोटिस करता है लेकिन अब देर हो चुकी है। प्रकृति ने संकेत दिया था।